एक शांत बगीचे में एक नन्ही चिड़िया अपना घर ढूंढ रही थी। यह चिड़िया चहकते हुए, चूं चूं, आज रात कहाँ रहूंगी। वाचक, वो पेड़ों से गुजरी, छतों से उड़ी। तभी एक पेड़ पर उसे दिखा एक छोटा सा सुंदर बर्ड हाउस। यह चिड़िया खुश होकर, वाह, ये तो एकदम परफेक्ट है। वाचक, वो फड़फड़ाई, अंदर गई और गाने लगी एक मीठा सा गीत। इस मधुर चहचहाहट और हल्का संगीत। डोम्स। वाचक, अब हर सुबह वही चिड़िया उस घर से गाती है, अपने नन्हे से आशियाने के लिए धन्यवाद के सुरों में।